हेलो गाइस, आई होप कि आप सब में तो आप बढ़िया होंगे और बढ़िया। मैंने गाइस चलिए शुरू करते हैं आज के इस नए वीडियो को, जिसमें मैं आपको बताने वाला हूं कि अपनी जो चेन की आवाज़ आती है खासकर पल्सर NS 200 या RS 200 ये सब बाइक में, तो उसकी आवाज़ को हम कैसे सही करें। तो जो चेन की आवाज़ आती है वो अपनी आती है इस जगह से, स्विंग आर्म के ऊपर जो चेन गई है अपने आगे उस पॉकेट की तरफ, यहीं से आती है। इसका जो ये अपना चेन स्लाइडर इसे कहते हैं, ये प्लास्टिक का रबड़ का पार्ट आप देख रहे हैं, रबड़ का है। तो ये चेंज करवाने के लिए आपको मतलब सब कुछ खोलना पड़ जाता है। पीछे का लगभग आपको अपना टायर खोलना पड़ेगा, स्विंग आर्म निकालना पड़ेगा, एग्जॉस्ट खोलना पड़ेगा और ये अपना क्या शॉकर खोलना पड़ेगा। मतलब पूरा अलग करके तब ये सिर्फ चेंज होता है। उसकी कॉस्ट लगभग 150 रुपये 150 या ऐसे कुछ 200 रुपीज़ है। तो इसके कॉस्ट नहीं है, लेकिन इसके उसमें चेंज कराने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है। तो मैंने इसका सल्यूशन निकाला है और ये जल्दी अवेलेबल नहीं होता सब जगह, खासकर 160 या 125 सब का मिल जाएगा, 200 का मिलने नहीं आता। तो इसमें मैंने जुगाड़ लगाया, मैंने शोरूम पे पता किया, नहीं मिला। तो मेरा जुगाड़ क्या है, मैंने एक साइकिल का जो टायर होता है घिस चुका होता है, मैंने उसको काटा, आपको दिखाता हूँ। और फोकस कर ली भाई, ये फोकस क्यों नहीं कर रहा है ये। हाँ, साइकिल का टायर काटा मैंने और इसी स्लाइडर के ऊपर, स्लाइडर में जो कटिंग हो गई थी उसको मैंने काट के स्लाइडर के ऊपर पूरे अच्छे से फेविक्विक की हेल्प से मैंने इसको अच्छे से चिपका दिया, जिससे कि ये बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आती है अब, काफ़ी ज़्यादा अच्छा। और नीचे भी मैंने लगा रखा है, एक्स्ट्रा थोड़ा निकल गया है। अभी ऊपर भी चैन जाती है तो आवाज़ बिल्कुल भी नहीं करता। नहीं तो यहाँ देखो, चैन में भी काफ़ी ज़्यादा कटने लगी थी, उसमें लग लग के बहुत आवाज़ करती थी, कट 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 बहुत आवाज़ करती थी। तो मैंने इसको जस्ट रिप्लेस कर दिया, चेंज ना करा, क्योंकि मेरे पास अवेलेबल नहीं तो उसके लिए बहुत खोलना पड़ता। तो इस वजह से मैंने यहाँ क्या किया, साइकिल का टायर का बीच का हिस्सा पोर्शन काट के उस साइज़ का बस उसके ऊपर स्टिक कर दिया। काफ़ी ज़्यादा अच्छा काम कर रहा है वो। तो देख रहे हो, कुछ मालूम भी नहीं पड़ता कि कुछ अलग से मैंने लगा रखा है। और आवाज़ बिल्कुल भी ख़त्म हो गई, कट फट कुछ भी आवाज़ नहीं। तो नीचे ऊपर नहीं तो इतनी आवाज़ करता था, परेशान कर दी थी चैन इसकी, मतलब बेहिसाब आवाज़ करती थी। अब यह है थोड़ा उसके रबड़ भी सॉफ्ट है अपनी साइकिल की टायर की, क्योंकि साइकिल का टायर जो है अपना वो पतला होता है थोड़ा। तो उस वजह टायर घिस चुका था, तो उस टायर के बीच का पोर्शन मैंने काट के जस्ट यहाँ फेविक्विक की हेल्प से स्टिक कर दिया और काफ़ी ज़्यादा अच्छा इसका रिज़ल्ट देखने को मिला है। तो मैं तो रिकमेंड करूँगा जिसके पास भी NS RS 200 है, तो आपको कुछ नहीं करना, बस सिंपली टायर लेके कट करके स्टिक कर देना है। काफ़ी ज़्यादा अच्छा काम कर रहा है, आवाज़ ख़त्म, आपका फिर झंझट ही ख़त्म। जब तक चले चले, नहीं जब आपको मिल जाए चेंज कराना हो करा सकते हैं, लेकिन एक सल्यूशन ये है, आप बिल्कुल करा सकते हैं। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, पसंद आई तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं नई किसी बढ़िया वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय। और हाँ, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर देना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है।